अरे दोस्तों, आपने नोटिस किया होगा कि जब एक बंदा यॉन करता है, तो सामने वाला भी ऑटोमैटिकली यॉन कर देता है। पर क्यों? एक्चुअली, यॉनिंग एक तरह का बॉडी का कूलिंग सिस्टम है। जब दिमाग गर्म हो जाता है या टायर्ड हो जाता है, तो हम यॉन करते हैं ताकि थोड़ा ठंडा हो सके। और कंटेजियस यॉनिंग मतलब जब एक बंदा करता है, दूसरे को देख के करने का मन हो जाता है, क्योंकि हम ह्यूमंस नेचुरली कॉपी करते हैं सोशल बिहेवियर। सो नेक्स्ट टाइम अगर क्लास में आप यॉन करो, पूरा क्लास ऑर्केस्ट्रा स्टार्ट हो जाएगा।